guys and welcome to the new episode of FT Pod. And today we are going to talk about entrepreneurship. मतलब ये टॉपिक पे मैंने कभी ज्यादा डिस्कशन नहीं किया था. मुझे बहुत ज्यादा चाहिए था कि हम ऐसा कुछ मैं 5 या 10 मिनट का वीडियो बना सकूं, लेकिन मजाक में हमने तो बहुत बड़ा वीडियो बना दिया है. आई एम रियली वेरी सॉरी फॉर दैट. बट इफ यू आर रियली इंटरेस्टेड हाउ आई स्टार्टेड, व्हाट एग्जैक्टली आई फेस एज अ प्रॉब्लम, एज माय बैरियर्स और जितने भी डिफिकल्टीज मुझे एंटरप्रेन्योर बनने के लिए आया है, वो सब कुछ भर भर पे इस कॉन्वर्सेशन में मैंने करिश्का के साथ किए हैं. तो प्लीज आई होप दैट यू विल लाइक दैट, एंड इफ यू लाइक इट प्लीज कमेंट एंड शेयर इट टू मेनी. थैंक यू सो मच गाइस. एंड Hi, sir, and welcome to this podcast with us. Thank you so much for actually giving your time and, you know, sparing this to actually help us with our startup. And more, you know, looking at consultants, more I actually look up to you, because it's always better to learn from experiences rather than someone who actually just, you know, can just give out knowledge. So you actually talk knowledge with experience, and that is the reason we are here. And most importantly, because the startup is also inspired by you and your ideas, how you have actually, you know, brought up Fitness Talk, not just as a company but as a family, as to what we actually see to it online. So that is what our vision is, the way you actually treat your employees, the way you actually have a work culture at your place. That is what we are here to learn for. So most important thing that we want to learn from you is, how do you actually deal with your employees? How do you actually handle your work culture? And how did you start? What were the beginnings? Because no matter what, whenever you go to any place or any podcast, you talk about yourself, but you don't talk about the beginnings of Fitness Talks. And that is what we want to know. What exactly has Fitness Talks been through, and how has it grown to where it is today? Because no matter what, a personal brand and a company brand is different. And now today we are here to talk about the company brand overall. So like any startup idea starts with your friends first. Okay, so I think because you, like, we are actually living into an era where we really need some kind of reconfirmation or something like that through our friends. Like, see bro, I'm thinking about this, so what do you think about it? Like, and looking up to their, like, reactions and their suggestions, we try to fix our ideas, right? So just like many of us must have actually did this mistake. I also did it. Like, I started asking about this idea to my seniors and then my friends, all of them, and I never got a good response from them. But there were two friends of mine. They started actually like supporting me, and then I thought that I'm going to create blogs. So before Fitness Talks, it was a Trio 5. That means that was a company first that I actually like came up with first, like it got informed. So but it actually like jiske liye nikala tha company, wo actually hua hi nahi. Matlab jo Fitness Talks ka idea tha wahi Trio 5 ka tha, lekin mere partner ne aur maine socha ki yaar ठीक है, इसको भी हम आगे लेके जा सकते हैं. व्हाई नॉट Trio 5 कैन बिकम अ मैनेजमेंट कंपनी ऑल्सो. ओके, लाइक ऑन द बिहाफ ऑफ Trio 5 वी गॉट अ डील टू एक्चुअली मैनेज जिम, एंड देन वी मैनेज्ड इट टू ऑलमोस्ट 2 years, एंड देन एवरीबडी नोज दैट आई फेस्ड द बिगेस्ट फेलियर ओवर देयर, राइट? देन I think my partner got separated, then he also started on his own. And before like हमें जब पता चल रहा था कि कुछ ना कुछ गड़बड़ होने वाला है, तभी उसने 2-3 महीने पहले ही खुद का ऑनलाइन प्रमोशन या ऑनलाइन ब्लॉगिंग सब कुछ स्टार्ट कर दिया था. और मैं ऐसा था कि नहीं, मुझे नहीं लगता है कि कुछ होगा, सो आई विल जस्ट कंटिन्यू विद द जिम पार्टनरशिप एंड एवरीथिंग. और हो गया उसके साथ, और देन आई ऑल्सो लाइक पुश्ड माई सेल्फ टू कम ऑनलाइन, स्टार्ट डूइंग समथिंग. फिर मैं पहले सिर्फ फोटोज लेके, जैसे नॉर्मल एक स्टार्ट होता है, राइट? कि फोटोज लो, फोटोज को अच्छे से एडिट करो, उसके नीचे ब्लॉग लिखो बड़ा वाला, राइट? And thinking about it, like, you will spend 1.5 hours for to write something or something like that, and then you will get 2-3 likes from your own friend circle, jisne
ब्लॉग लिखा था राइट, और जिसने पोस्ट करवाया था मेरे से, ये दो लोगों के लाइक्स आते थे, हम तीनों एक दूसरे के साथ उसी पोस्ट के ऊपर चैट करते थे और ख़त्म हो गया हमारा एक पोस्ट. सो इट्स लाइक या मतलब ये बहुत ही ब्यूटीफुल जर्नी होती है. वैसा ही हमारा ही था जैसे सब लोगों के साथ होता है. पहले दोस्तों के साथ आइडिया शेयर करना, फिर कुछ दोस्तों के दोस्तों से मिलना और उनके साथ आइडिया शेयर करके बिजनेस स्टार्ट करना, फिर समझ में आने लगता है कि यार देयर इज अ प्रॉब्लम विद द विजन, कि जिन लोगों के साथ आपने पहला आइडिया शेयर करा था और जिन लोगों ने आपके साथ स्टार्ट किया था, कभी कभी ऐसा होता है कि समझ में नहीं आता है कि कौन लीड कर रहा है. ओके एंड फ्रेंड्स यू हैव स्टार्टेड वर्किंग विथ, ओके, और लाइक यू हैव स्टार्टेड योर एंटरप्रेन्योरल जर्नी विथ, दिस फ्रेंड्स विल माइट थिंक कि वो ही ज्यादा काम कर रहे हैं, राइट. या ऐसे भी हो सकता है कि उन्हें लगने लगता है कि उनके वजह से ही है, इट वॉज जस्ट योर आइडिया बट दे आर द वन हु आर एक्चुअली डूइंग अ हार्ड जॉब. Okay, so the thing is, then it comes the problem of hierarchies. Then I went through a lot of amount of like backstabbing, everything. Like this is something which we have to first generalize it very well. Like if you are an entrepreneur and if you get backstabbed by a senior most member of yours, okay, or like the person who started with you, it's completely normal. You are not the only one. Okay, everyone. In this entire world, everyone has got that backstab thing. Now, if Mark Zuckerberg can get it, so we are no ones. Okay. So, ऐसे करके जर्नी स्टार्ट हुआ. फिटनेस स्टॉक्स में भी एम्प्लॉयज को कैसे मेंटेन करूँ, या नॉट एम्प्लॉयज, एक्चुअली स्टार्टअप में सिर्फ टीममेट्स ही रहते हैं, एम्प्लॉयज बाद में जाके आते हैं. तो टीममेट सिलेक्ट करने में बहुत बड़े बड़े गलतियाँ की है मैंने. एक दिन ऐसा आया था जहाँ पे मैंने आई थिंक 7 लोगों को एक साथ फायर किया था. ओके, और टोटल टीम थी 10 लोगों की. एंड दैट वॉज जस्ट लाइक 2 डेज प्रायर माई एंगेजमेंट. सो या मतलब जैसे ही, मतलब आई एम एक्चुअली गोइंग टू लिव अप माई ड्रीम आफ्टर 2 डेज, एंड पहले ही उसका दूसरे ड्रीम को मैंने लात मार दिया था और मैंने 7 लोगों को एक साथ फायर किया था. तो इट हैपन्स, इट रियली हैपन्स. लाइक पीपल डू हैव अ प्रॉब्लम ऑफ एक्चुअली गेटिंग कनेक्टेड विथ विजन, एंड समहा आई डोंट नो, बट इन टूडेज बिकॉज ऑफ सम सोशल मीडिया इन्फ्लुएंस और समथिंग, पीपल आर जस्ट विलिंग टू गेट मिलियनियर इन 1 ईयर. Okay, or like I want to have a YouTube channel who is going to get millions of views and subscribers or something like that. Now, let's just understand one thing. There are few successful channels on YouTube that we follow. Okay, now Beer Biceps, he's been working in this YouTubing thing for almost like 6 years, right? Then Bhuvan Bam, Mostly Sane, all of them. We can call them as like first movers, right? They took, like, nobody took YouTube so seriously than them, right? And हर बार रणवीर ने ये बताया भी है उसके पॉडकास्ट में कि वो रास्ते पे जाके लोगों से सब्सक्राइब करवाता था. ओके, या मतलब जब भी वो शूट कर रहा है या किसी ने पूछा तो यू हैव दिस टेंडेंसी ना कि दिस इज द चैनल आई एम शूटिंग फॉर, सो कुड यू जस्ट सब्सक्राइब. वो हो सकता है ना. अब आई एम डूइंग इट. अभी मैं दाढ़ी करने गया था, मैं दो चार लोगों को डायरेक्टली बोल दिया कि चलो सर सब्सक्राइब भी कर लो अभी अगर देख रहे हो इतना ज़्यादा. तो उनसे भी मतलब हो जाता है. इट सी, फर्स्ट ऑफ ऑल मार्केटिंग स्टार्ट्स फ्रॉम योरसेल्फ फर्स्ट, राइट. सो अगर उनको फर्स्ट मूवर एडवांटेज मिल के आज हम 4-4 5-5 6-6 साल उनके, सोचो कि हर दिन उठ के और उठते हुए कंटेंट शूट करना और हर रात को आगे कैसे बढ़ेंगे यूट्यूब में, ये सोच के ऐसे 6 साल निकालना, इट्स अ बिग टाइम, राइट. एंड दैट्स व्हाई दे आर सक्सेसफुल. तो व्हाट यू रियली नीड टू सी इज लाइक व्हाट वैल्यू यू आर क्रिएटिंग विद द कॉन्टेंट. एंड ये सब कुछ करने के लिए जब भी मैंने स्टार्ट किया था तब मुझे ये सब कुछ दिखाई दे रहा था, लेकिन मेरा भी डेस्परेशन बढ़ते जा रहा था
उसकी तरफ कि यार कैसे करूंगा मैं पुश खुद को। फाइनली कैसा है कि जब भी आपका इनकम सोर्स भी थोड़ा सा कनेक्ट होने लगता है सोशल मीडिया के थ्रू, देन इट बिकम्स वेरी मतलब कैसा आता है ना, प्रेशर में जब आप रहते हो, स्ट्रेस में बहुत जब रहते हो ना, तभी आपकी डिग्निटी पे बहुत ज़्यादा सवाल आ सकते हैं कि विल यू गो फॉर दिस जस्ट फॉर द कॉन्टेंट, ओके लाइक विल यू ट्राई दिस ऑल्सो जस्ट टू लाइक ट्रेनिंग, दिस इज ट्रेंडिंग, ओके एंड नाउ आर यू सपोज टू डू इट, लाइक आर यू गोइंग टू डू इट फॉर दैट। सो ये सब कुछ चीज़ें हैं। सो या एंटरप्रेन्योरशिप में एक चीज़ मैंने बहुत अच्छे से संभाला, वो है मुझे ऐसा लगता है कि टेकिंग केयर ऑफ योर ओन टीम मेट्स, ओके एंड गिविंग देम इनफ अपॉर्चुनिटीज। मैंने हमेशा से जब भी स्टार्ट हुआ था फिटनेस टॉक्स, तभी मैंने एक चीज़ बहुत खुद से प्रॉमिस किया था कि देखो अगर 5 रुपये कमाऊंगा तो 4.5 रुपये फिर से डालूंगा, एंड माई बिगेस्ट इन्वेस्टमेंट वॉज माई टीम, नो वन एल्स, माई टीम, दैट्स द ओनली थिंग। सो मैं आई थिंक एक साल तक मैंने ज़्यादा उससे मतलब पैसे नहीं निकाले, लेकिन मेरे टीममेट्स वेयर एक्चुअली अर्निंग अप टू मी, लाइक जो मैं पर्सनल ट्रेनिंग लेके कमा रहा था एग्जैक्टली वही अमाउंट मेरे सब हेड्स भी कमा रहे थे, ओके बट वेन थिंग्स गॉट लिटल बिट लाइक थोड़ा सा पुश होने लगे, फिर थोड़ा सा रीच मिलने लगा, थोड़े से और ज़्यादा अच्छे से कोलैब्स होने लगे, तब उसके साथ साथ ऑटोमेटिकली वो पहिया ज़्यादा जोर से घूमते गया, एंड देन द डिफरेंस स्टार्टेड गेटिंग दैट नाउ जो जिन्होंने स्टार्ट किया था उनको भी बहुत और मुझे भी बहुत। सो ऐसा सब कुछ चीज़ था, लेकिन दो साल स्टिल जैसे ही कंपनी का फॉर्मेशन हो गया था, सब कुछ सेट हो गया था, सो फ्रॉम दैट डे ओनली आई हैव केप्ट माई सेल्फ ऑन सैलरी जस्ट टू मेक श्योर दैट कि ऐसा कभी नहीं होना चाहिए कि मुझे लगे कि ये मेरे बैंक अकाउंट में ओके पैसे और ये मेरे पैसे है टाइप में, वो कभी नहीं आना चाहिए। या अभी आपके नाम पे ही कंपनी है तो इनडायरेक्टली वो होता ही है, बट इट इज जस्ट अ ट्रस्टी थिंग, लाइक जैसे स्कूल्स के ट्रस्टीज रहते हैं, जैसे कॉलेजेस के ट्रस्टीज रहते हैं, राइट? ट्रस्टी मतलब क्या कि सब लोगों ने उनके ऊपर ट्रस्ट रखा है फंड्स रखने के लिए। सो जो क्लाइंट्स है वो पैसे दे रहे हैं ट्रस्ट करके ही सर्विस मिलेगा, और जो आपके साथ काम कर रहे हैं वो ट्रस्ट रख रहे हैं कि आप उनको अच्छे से पैसे दोगे जब भी उनका दिन आएगा, राइट? सो या आई फील ग्लैड कि सैलरीज कभी टाइम पे हुए नहीं है, ऐसा नहीं हुआ लाइक हमने सिर्फ कभी कभी मतलब एक बार लेट हुआ था जस्ट बिकॉज कुछ कैलकुलेशंस गड़बड़ गए थे, लेकिन सबके सैलरीज, मेरा हमेशा सा एक रूल रहा है कि जैसे ही मॉर्निंग हो जाए बिफोर 8 o'clock और 9 o'clock एवरीवन शुड गेट द सैलरीड मैसेज, लाइक द क्रेडिटेड मैसेज। या सो सर यू नो लाइक यू सेड कि स्टार्टिंग में जब आपने स्टार्ट किया यू फायर्ड पीपल एंड ऑल ऑफ दीस थिंग्स, एंड देन एट अ वेरी क्रूशियल पॉइंट लाइक यू नो जब आपको एकदम यू हैड योर एंगेजमेंट, इट वाज सच अ ब्यूटीफुल टाइम, बट उसके पहले यू एक्चुअली फायर्ड पीपल। ऑफ कोर्स आई थिंक दैट वुड हैव बीन द फर्स्ट फायरिंग इफ आई एम नॉट रॉन्ग, फर्स्ट बिग फायरिंग। या मैसिव फायरिंग। Before it was like मैं कभी फायर नहीं करता था, लोग खुद से जाते थे। Okay. बताते भी नहीं थे, गए। किधर है तू? नहीं मैं आज से नहीं होऊंगा। Okay, done. That was the kind of firing. Yeah. So no formal notice, nothing like that. But yeah, that was a massive firing that I did. Yes, like वो process कैसे सीखा आपने? मतलब कुछ formal ये नहीं था। Now I know कि आपका notice period है, सब कुछ है। So how did you do? Because see, I know कि कोई उस time पे था नहीं। Now you have consultants to guide, but that time I'm sure नहीं हो। No one was there. Yeah. Now see, because few people have resigned themselves some at a very crucial point. मतलब ऐसा भी हुआ है कि दो लोगों ने अचानक से छोड़ दिया और उनके ऊपर मिनिमम 50 मेंबर्स की जिम्मेदारी थी दोनों को मिला के 25-25 की, ओके और उन सब से मैंने उस टाइम से मतलब 50 लोगों से मैंने लिए थे 15,000 रुपये, ओके और द प्रॉब्लम इज कि जब इस स्किल बेस्ड इंडस्ट्री में रहते हो आप, जब क्वालिटी ये स्किल्स के ऊपर डिपेंड रहता है, तब आप टीम ओन करके भी किसी के स्किल सेट में आके चेंजेस नहीं करवा सकते।
सो इट हैज टू बी वेरी वन टू वन कनेक्शन ना. सो जो मैंने कोच दिया है एक मेंबर को, तो उनके दोनों के बीच में ज्यादा से ज्यादा बॉन्ड बढ़ेगा, कितना भी मैं फिटनेस टॉस का झंडा ला रहा हूँ उसके सर के ऊपर, ठीक है. लेकिन फाइनली दैट पर्सन इज गोइंग टू गेट कनेक्टेड टू द कोच फर्स्ट. Right. Just want to tell you this. As much as I talk about fitness talks, but मैं अगर सामने किसी को बताती हूँ कि transformation कैसे हो, मेरे मुँह पे अक्षय सर का ही नाम आता है. Fitness talks में अक्षय सर का नाम पहले आएगा. Right. So that's what I'm. So क्या हुआ कि एक दिन मुझे ऐसे ही पता चला कि यार दोनों ने resign कर दिया है. And this 50 मतलब ये जो 50 लोग थे वो उसके उसी दिन के बाद almost for 2 months I was constantly getting threats ki we know that where you stay and we are going to sue you, return our money back. Okay, it went up to that level where I thought that agar kuch 2-3 din mein agar maine paise ka kuch intezam nahi kiya to I might sell off my car. Aur maine pura man ka taiyari kar diya tha ki main car ko bechunga. और वन मोर थिंग इज लाइक मैंने फोटोज भी निकाल के रखे थे ताकि मैं अपलोड कर दूं कहाँ पे और डाल दूं मेरे कार के ऊपर ये कि चलो इसमें इस प्राइस में बेच रहा हूँ और इतना कम दाम में. नो बीएमडब्ल्यू तो अभी है 50 लोग मैडम. बीएमडब्ल्यू 750 लोग के साथ है. 50 लोग. सो लोगों ने जैसे रिफंड्स मारना शुरू कर दिए थे उस टाइम पे थोड़ा सा प्रेशर आ गया. बट दैट वाज द बिगेस्ट लेसन दैट आई लर्न्ड कि किसी के साथ मैंने कुछ लिखा पढ़ी नहीं की थी, मतलब जो पेपर वर्क था वो नहीं किया था. इसके वजह से दो लोग जब गए तो वो 50 लोग मेरे उस सर पे आके बैठ गए. सब लोगों को मतलब मैंने उस टाइम पे जो जो नए मेंबर्स आए उनसे पैसे लिए, दूसरों को पे किया. सो मतलब हर दिन का टारगेट ये रहता था कि ये सेल करना है और ये पैसे किसको देना है, तो इसके नंबर के हिसाब से 50वें नंबर था. 50 लोगों को मैंने टोटल रिफंड्स दिए. टोटल आई गेव एटलीस्ट 2,80,000 रुपीज़ एज अ रिफंड. Almost about to get broke completely at I think ये शायद fitness talks open करने के कुछ 6 महीने के बाद ही हुआ था. Okay. So yeah, मतलब situation can put you in all kind of zones. और यहाँ पे ना आपका बहुत बड़ा test होता है कि like life is asking you like do you still want to continue as an entrepreneur? Do you? Because come on dude, you are so much famous and you are so much successful when it comes to you, your own as a personal trainer. That's right. Right? But then why? Like even if I would have thought about this little bit like being selfish, agar maine thoda sa soch liya hota ki yaar mera sab kuch theek hai kya? So the same thing I would have done it and let's terminate the like eliminate the fitness talks name, okay? And now Pranish Rimkar. I can continue with that only. And earn more. You know, I always tell. And earn more. Yeah, of course. Because. Personally, जब earn करते हैं ना, तो किसी को profit से कुछ देने नहीं पड़ता. It's all yours. So, 4 साल पहले ही मेरे charges कुछ 20,000 हो गए थे. 3 साल पहले. Okay. 20-25,000 तो मैं वैसे भी 12 sessions के ले रहा था. Okay. So, अगर मुझे सिर्फ target था 5 लोगों को देखना. मतलब. क्या टैप करना, ये दैट वॉज वेरी इजी फॉर मी. बट मुझे ये पता था कि यार इसके लिए मैंने फिटनेस टॉक्स नहीं स्टार्ट किया. सो मैंने अभी एक ट्विटर पे अच्छा सा कोट डाला था, मुझे बहुत ही अच्छा लगा. मुझे लगा क्या चलेगा ये कोट वगैरह वगैरह, क्योंकि भाई क्या मतलब ऐसा होता है ना कि 12:30 बजे रात को आपको ऐसा लगता है हाँ दिस इज लाइक द मोस्ट लाइक मोस्ट बेस्ट कोट, लाइक मैं नवाल को बेट कर दूंगा इस कोट पे, ऐसा टाइप. सो द कोट वॉज कि मैं बोल रहा था कि एंटरप्रेन्योर ऑलवेज ट्रेवल्स फ्रॉम पास्ट प्रेजेंट एंड फ्यूचर. दिस हैपेंस past just to remember why he started the particular company, present is to understand what is going wrong and what can get better, okay, and future of course sab log kaam karte future ke liye ki now it's just that. So it is everyday happening, like main jab uthta hu to main hamesha past mein jata hu, hamesha wo pehla din yaad karta hu ki kaise fitness talks, kyun fitness talks, okay, start kiya, and then
कमिंग बैक इन ऑफिस एंड अंडरस्टैंडिंग व्हाट इज गोइंग ऑन, बीइंग ओपन विद विद योर माइंड, जस्ट डोंट बी लाइक रेजिस्टेंट इनफ, बिकॉज अभी का जमाना ये नहीं रहा है कि हाँ मैं फाउंडर हूँ और मैं सब कुछ हूँ, तो मैं स्मार्ट हूँ तुम लोगों से और अभी तुम मेरी सुनो, नहीं हो सकता. इट्स लाइक दैट्स वाई यू हायर पीपल, बिकॉज यू नीड स्मार्टर, मोर स्मार्टर पीपल देन यू. इफ यू कीप ऑन थिंकिंग अबाउट कि नहीं नहीं इसको कुछ आधा समझ में नहीं आना चाहिए, आधा समझ में आना चाहिए, नहीं किसी को अगर ले रहे हो तो पूरा नॉलेज मत दो, आधा आधा नॉलेज दो. सी यू विल गेट टायर्ड ऑफ लाइक हायरिंग पर्सन एंड गिविंग हिम हाफ द नॉलेज, बिकॉज इमेजिन कि आगे 10 लोग हैं, 10 लोगों को तुम्हारे लिए अलग से प्लान करना पड़ेगा कि इसको आधा, इसको आधा, इसको आधा, और तुम भाई कब काम करोगे फिर. So we really need to get out of it. Like, see, you can't really hold anyone in your team. If they want to leave, they are going to leave. Okay. And to be honest, if you're smart enough, your mind, your intuitions are always right. That if you feel that someone's gonna leave, you start planning for the backup plan. That's all. That's all I can simply guide to any entrepreneur. If you look at the starting ka jab aapne bola tha ki startup mein, you know, you talk about your ideas to different people. But if I look at my idea from the beginning, because I brainstorm, mujhe itna demotivated feel hota tha ki when I'm talking to team members, jab main sabse baat kar rahi hu, conversation mein main samajh mein nahi aati thi that who is the head, who is talking. But I did realize, because of those conversations, I realized first idea is fail. Second idea is fail. Now third ideas come up. The thing is, humne ye third idea kisi se discuss nahi kiya except you. Why? Because now we know this idea is so fragile that if someone gets to know, it will get out. How do you know ki humne ye startup ke ideas kisse discuss karne hain? Kitna hum usko kitna brainstorm kare, kitne logo ko bataye? How do you know it is going to work out? So these are very scary questions for us, to be very honest. See, I've, like, if you ask me this personal question, our idea seems unique to us, to just us, okay? But just calculate the overall people in this entire world, okay? And think about it, ki ye idea kisko, matlab logic laga ke dekho ki aa sakta hai na? हुआ है हमारे साथ जो प्रीवियस टू आइडियाज थे दे हैव एक्चुअली बीन हमारे साथ दिख रहा है. यू विल गेट थाउजेंड्स ऑफ यूनिक आइडियाज, ओके, थाउजेंड्स, नॉट इन थाउजेंड, मिलियंस ऑफ आइडियाज. आइडियाज तब तक आइडियाज रहता है जब तक वो सक्सेसफुल होने के रास्ते पे नहीं आते, ओके. सो डोंट बी एवर वरीड अबाउट समबडी विल कॉपी, ओके, बिकॉज अगर फिटनेस स्टॉक्स को देखा जाए तो ये यूनिक नहीं है. इसके पहले यू डिड दैट इन अ वेरी ब्यूटीफुल वे. बाकी लोग भी पहले फोटोज मांगते थे, बाकी लोग भी पर्सनल ट्रेनिंग देते थे, बट आपने उस चीज को ब्यूटीफुली परफॉर्म किया. लाइक इट यू डिडंट कीप इट टू द आइडिएशन स्टेज, यू एक्चुअली वेंट एंड डिड इट राइट. सो द थिंग इज कि देखो आइडिया जो है ना वो हमेशा रहेगी ही रहेगी, ओके. द इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इज कि इसको आप कैसे इंप्लीमेंट कर रहे हो, कैसे आप उसको डिलीवर अच्छे से कर रहे हो, और सब कुछ जो चीज़ें हैं वो कैसे एफिशिएंटली आप उसको स्केल अप करके जा रहे हो, ओके. कि यहाँ से अगर लोग भी ज़्यादा आए तो यू आर नॉट एबल, लाइक यू आर नॉट ड्रॉपिंग डाउन द क्वालिटी ऑफ इट, ओके. एंड सी कैसा है ना कनिष्का, आई विल टेल यू, उल्टा द बेस्ट पार्ट इज इफ यू थिंक दैट यू हैव अ बिग लाइक मोस्ट यूनिक आइडिया, ओके, जस्ट स्टार्ट शेयरिंग विद पीपल एंड यू विल फाइंड इट आउट that it is more common. And I used to think like, I used to really think like that, oh, okay, now fitness talks will be having a doctor's team, physiotherapist I will add, then I will add cardiologist, and the medical industry and the fitness industry will come together and under one roof. Oh, what a unique idea, right? And when I actually started talking to people, I got to ye bhi yahi soch raha hai yaar, ye bhi yahi soch raha hai, oh wo bhi yahi soch raha tha, oh shit, US mein already ye company hai.
यू नो येस्टरडे व्हेन यू हैव एक्चुअली टेलिंग मी अबाउट दिस एंड अभी जब आपने स्टार्ट किया टॉकिंग अबाउट योर प्रीवियस ट्रायो फाइव का जहाँ पे यू वॉन्टेड एवरीथिंग अंडर वन रूफ आई वॉज थिंकिंग कि येस्टरडे तो कॉल पे सर ने मुझे बोला कि जितना नैरो करोगे उतना बेटर है like you yeah. tell your audience ki you are best only in one thing and not get other things on board and that yeah. I have realized the difference on my social media like what marketing I do people don't know people only know about career so they only look up to me as career so yeah. what you said about narrowing it down is a very very important it's very important because see you are not being mujhe aisa lagta hai ki har ek vyakti ne bahut zyada क्वांटिटी से ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है क्वालिटी ये मेरा हमेशा का एग्जाम्पल रहा है सी आई कैन मेक 37 डे चैलेंज फॉर 500 रुपीज ऑल्सो एंड रीसेल इट फॉर क्वांटिटी इफ यू आस्क मी या ऑफ कोर्स लाइक फर्स्ट ऑफ ऑल 500 रुपीज में तो मैं आपको नहीं कुछ दूंगा मतलब एक्चुअली अगर पर्सन टू पर्सन कनेक्शन तो वैसे नहीं आएगा सो आई कैन सिंपली मेक दिस एंटायर प्लान गो ऑनलाइन जिसमें मैं वीडियोस को सेट करके रख सकता हूँ मैं डाइट प्लान सेट करके रखता हूँ जनरल स्पेसिफिक डाइट प्लान लग सकता हूँ खुद के अच्छे से प्रोडक्शन क्वालिटी लेके वीडियोस शूट कर सकता हूँ और ये सब कुछ ऐसे सीडी के माध्यम से या कुछ जैसे ही हम बोलते हैं कि ड्राइव पे हम जैसे कोई पे कर दे तो उनको सब्सक्रिप्शन मिलेगा और ख़त्म और हो गया 500 रुपीज एंड देन सेल इट टू क्वांटिटी ओके ऑटोमेटिकली ये भी चलेगा यार लेकिन प्रॉब्लम ये है कि I know for the fact that what as a personal trainer I can do to what extent I am providing it my quality or something like that it is very different okay so the thing which I've got trained for okay I'm not even doing it for like 5% of it okay so ye automatically commercialization bahut ho gaya usko mera kabhi touch hi nahi rahega और क्वांटिटी से एक बड़ा प्रॉब्लम ये रहता है कि आपके डाई हार्ड फैंस कब नहीं होंगे कभी नहीं होंगे लाइक ओ 37 डेज अरे ब्यूटीफुल एक्सपीरियंस वी गॉट राइट लाइक आई हैव अ ड्रीम ऑफ लाइक पीपल आर जस्ट लाइक शूटिंग देयर वीडियोस ऑन देयर ओन आई डिडंट इवन आस्क देम बट शूटिंग देयर वीडियोस ऑन देयर ओन एंड टॉकिंग अबाउट द मोस्ट ब्यूटीफुल एक्सपीरियंस दैट दे हैव ओके एंड दैट्स द एम दैट्स द रियल एम And when I started thinking about fitness talks, I wanted everything under one roof. Like everything. I want this also. I want that also. I will add sports psychologist also. Okay. All those things which can complement fitness, mental health specialist or something like that. Okay. I wanted everyone. Aajao, aajao, aajao. Bajar manda, pura bajar dhan lenge hum. Lekin ye nahi kar sakte. I have a very important question, which is for me, not for you. So, Abhisi, now we know that like all of your trainers are K-11 certified because of course that's the best, no doubt. So, you know ki aapko aapke trainers lene kahan se hai. You know for a fact that okay, yahan se lunga to these people have been trained well. Sirf hum inko extra training de diye which is client handling and according to that I can give them, you know, tell them ki go ahead and do it. Now when it comes to my startup, like I told you yesterday, How do I identify kisko lena? Because I know what is my USP. I know how I can deal with people, you know, handle them. This is the most difficult question that you have asked. See, I'm also trying to figure it out. Like, how do I select people? But I really respect Amazon for this because they have proper 4 rounds of 2 hours of interviews. Okay. And they grill the person like hell. ओके या मतलब कैसा है कि अभी मैंने ये सब बड़े कंपनीज के प्रिंसिपल्स पढ़ के उनके ट्रेनिंग प्रोसीजर्स उनके हायरिंग प्रोसीजर्स पढ़ पढ़ के सुन सुन के यूट्यूब पे देख देख के मैं ये एक बार तो मतलब ये एक बात तो हमेशा दिमाग में रखता हूँ कि अभी मैं किसी भी पर्सन को लेके इतना कैजुअल नहीं हो सकता कि उसको चांस देंगे बिकॉज आई हैव क्रॉस दैट लिमिट ऑफ मेरा जो रिक्वायरमेंट हुआ मैंने भर दिया है कि एक व्यक्ति अगर बाहर जाए या एक व्यक्ति को मैंने ले लिया ज्यादा तो ना बिजनेस स्केल अप होने लिया क्योंकि मैंने एक व्यक्ति को लिया है या एक को निकालता इसलिए बिजनेस पूरा डप हो गया सो दिस इज द इनिशियल फेज ऑफ एंटरप्रेन्योरशिप जब एक एक व्यक्ति बहुत मैटर करता है लेकिन अभी ऐसा है कि मुझे उतना फ्रीडम है
कि मैं इस व्यक्ति का चार बार इंटरव्यू चार चार तरीके से अलग बार ले सकता हूँ और ऐसे क्वेश्चन पूछ सकता हूँ जिसमें यो प्रेशराइज फील भी कर सकता है ओके और उसके प्रेशर के अंदर ही उसको डिसीजन देने हैं कि वो क्या करेगा. लेट्स टॉक अबाउट वन क्वेश्चन जो हम पूछते हैं जब चौथा राउंड चलता है तब. सो दैट इज ऑल अबाउट द डिसीजन मेकिंग पावर ऑफ अ पर्सन. ओके नाउ इफ अ पर्सन इज वर्किंग आउट विथ यू एंड ही स्टार्ट्स गोइंग आउट ऑफ ब्रेथ एंड यू सडनली रियलाइज दैट ही हैज गॉट अ हाई बीपी. ओके राइट सो व्हाट यू विल डू एंड दिस फोर क्वेश्चन फोर लाइक ऑप्शंस are exactly making sense. All of them are making sense, right? Yeah. This is now case questions, case interviews, no? Yes, yes, yes. But this helps us a lot to actually think that what if a person is in pressure, that what decision he is going to take it. So, अभी वो मैंने थोड़ा सा क्या बोलते साइकोलॉजिस्ट को ऐड करके उनसे वो क्वेश्चनर तैयार किया कि जहाँ पे अगर किसी ने ये क्वेश्चन सिलेक्ट किया तो आप इमेजिन कर सकते कि ऐसे माइंडसेट का व्यक्ति है ये. ओके तो अभी हमारे लिए बहुत आसान हो गया है वो. लेकिन जब मैं स्टार्ट में था आई यूज टू गिव चांसेस दैट्स ऑल.